الرحيم نحمده ونصلي على अला الكريم करीम عليكم प्यारे दोस्तों मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और आज की वीडियो में मैं आपको कबाइल अरब और इसकी बड़ी तकसीम के बारे में बताऊंगा दोस्तों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सही तरह समझने के लिए जिस तरह अरब का जोग्राफिया समझना ज़रूरी है इसी तरह कबाइल अरब और इसकी तकसीम को समझना भी बहुत ज़रूरी है सीरत का मतला करते हुए या इसको समझने में एक अरसे तक मुझे कबाइल के नाम और इनकी तकसीम ने परेशान किए रखा लिहाजा जब तक कबाइल की दर्जाबंदी को सरसरी तौर पर या मोटा मोटा न समझ लिया जाए तो आपको भी इसमें यकीन काफ़ी परेशानी होगी इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि सबर का दामन ज़रूर थाम कर रखिएगा और मेरी पूरी कोशिश होगी इंतहाई आसान तरीके से आपको समझाया जाए तो आइए इसका आगाज करते हैं सबसे पहले तो ये समझ लें कि कबीला और शाप किसे कहते हैं इबन कसीर रमोतल्ला ने अलिदाया व नहाया में लिखा है कि आदमी के इंतहाई करीबी रिश्तेदारों की जमात को अशीरा कहते हैं फिर उससे ऊपर फसीला है फसीला के बाद फखज़ और फिर बतन और फिर कबीला आता है और कौमों और कबाइल में नसब का इंतहाई बालाई हिस्सा शाप कहलाता है जिसकी जमा शूब है जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सुर हजरात में फ़रमाया वजालना तुम शूबों व कबालाफू जिसका तर्जुमा यह है और हमने तुम्हारी जमातें और कबीले बना दिए ताकि तुम आपस में एक दूसरे को पहचानो दोस्तों लफ्ज अरब के लघवी मानी सहरा और गया ज़मीन के हैं ज़माने कदीम से ये लफज जजीरा नुमा अरब और इसमें बसने वाली कौमों पर बोला गया है नस्ली एतबार से मौरखीन ने अरब अक्वाम की तीन बड़ी किस्में बयान की हैं जो अरब बायदा अरब आरबा और अरब मुस्तारबा पर मुश्तमिल हैं अरब बायदा से मुराद वह कदीम अरब कबाइल और कौमें हैं जो बिल्कुल नापैद हो गई और उनके मतलब ज़रूरी तफसी भी मौजूद नहीं उनमें कौम आद कौम समूद, तस्म जदीस अमालका और दीगर अकवाम हैं जिनका इल्म सिर्फ अल्लाह ताली ही को है इसी तरह अरब अरबा से मुराद वो अरब कबाइल हैं जो यशब बिन यारब बिन कहतान की नस्ल से हैं इन्हें उर्फ आम में कहतानी अरब कहा जाता है इनका असल मस्कन यमन था जिसकी वजह से इन्हें यमनी अरब भी कहते हैं कबाइले अरब की तीसरी बड़ी किस्म अरब मशतारबा की है और ये वो अरब कबाइल हैं जो हजरत इस्माईल आसमाम की नस्ल से हैं इन्हें अदनानी अरब कहा जाता है और ये हिजाज में आबाद थे इस वीडियो में हम सिर्फ अरब बायदा के बारे में कुछ तफसी जानेंगे दोस्तों सौ मौरखीने अरब ने तमाम कबायल बायदा का सिलसिला नस्ब उमूमा इरम बिनसाम और उसकी मुख्तलिफ शाखों से मिलाया है साम हज़रत नूसम के फरजंद थे और तमाम अरब कबाइल इन्हीं की नस्ल से हैं अरब बायदा में सबसे बड़ी और मशहूर कौम कौम आद है जिसे आद उला भी कहा जाता है इसके मुकाबले में कौम समूत को आदे सानिया कहते हैं ये आरबी और देहाती लोग थे और पहाड़ों और टीलों की घाटियों में रहा करते थे इनकी मरकजी आबादियाँ हज़र मौत यस के आस पास के इलाकों में थीं कुरान पाक ने इस इलाक़े को अहकाफ कहा है ये लोग अक्सर ऐसे खेमों में रहते थे जो मज़बूत और भारी सतूनों पर क़ायम होते थे तूफ़ान नू के बाद यही लोग सबसे पहले बुतों के पुजारी बने इस कौम की तरफ अल्लाह ताला ने हजरत तज़रतम को मबूस फ़रमाया जिन्होंने एक अरसा तक इन्हें बुत परस्सी से रोका और खुदाए ख़ुद ला शरीक की तरफ बुलाया मगर इस सरकश कौम ने अल्लाह ताला की आयतों को झुटलाया और उसके रसूल की नाफरमानी की जिस पर इन्हें एक सख्त और हलाकत खेज आंधी ने घेर लिया जो मुसलसल सात रातें और आठ दिन तक चलती रही जो इन्हें उठाकर पहले फिजा में बुलंद करती फिर आंधे मुँह पटख देती जिससे इनकी लाशें बगैर सर के रह जाती गोया खजूर के खोखले तने हों इस तरह अल्लाह तला ने इस कौम की जड़ काट दी और हलाक और बर्बाद कर दिया और सिर्फ ईमान वाले ही इससे बच पाए इस कौम का तस्करा कुरान पाक में मुख्तलफ मकाम पर आया है कौम आद के बाद कौम समूद आई और इनका शुमार भी अरब बायदा में होता है इनको समूद इनके जद अमजद समूद की वजह से कहा जाता है जो आबिर बिन इरम बिन साम बिन नू आम के फरजंद थे इनके दारुल दारकूमत का नाम हिजर था जिसकी नस्बत से कुरान पाक ने इन्हें इसहाबुल हिजर भी कहा है ये शहर हिजाज से शाम को जाने वाले कदीम रास्ते पर वाक़ था अब उमूा इस शहर को मदाने साल कहते हैं ये कौम शुमाली अरब की एक जबरदस्त कौम थी इनकी उम्रें तवील तरीन हुआ करती थी। फन तामीर में कौमियात की तरह इस कौम को भी कमाल हासिल था पहले ये गारे मट्टी के घर बनाते थे तो वो एक शख्स की मौत तक ही वीरान और तबाह हो जाता था फिर इन्होंने पहाड़ों को तराशना शुरू कर दिया पहाड़ों को काट कर घर बनाना पत्थरों की इमारतें और मकबरे तैयार करना इस कौम का खास पेशा था ये यादगारें आज तक बाकी हैं इन पर आरामी और समूदी खत में कुतबे मनकोश हैं इस कौम की तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत अलैहि सलाम को मबूज फरमाया लेकिन इन्होंने भी कौमियात की तरह सरकशी इख्तियार की और अल्लाह ताला के पैगंबर को झुटलाया ताला ने इनके लिए हजरत और दलील और बतौर निशानी के एक चटान से ऊँटनी को पैदा फरमाया जो उसका खास मुआजा था लेकिन इन्होंने न सिर्फ़ उस ऊँटनी को कत्ल कर डाला बल्कि हजरत साल को भी कत्ल करने का इरादा किया जिस पर इनको अल्लाह के आज़ाब ने आप पकड़ा और एक सख्त चिंगाड़ से ईमान वालों के अलावा ये सब लोग हलाक कर दिए गए और अपने घरों में ओंधे मुँह पड़े रह गए कुरान पाक में कौम आत की तरह इस कौम का भी मुख्तलिफ मकाम पर तस्करा है गज्वे तबूब पर जाते हुए रसूल अक्रम सम और उनके साहबा मकाम हिजर पर रुके तो जिन कुओं से कौम सम पानी भरती थी आप सल्हुस के अहाब ने भी वहाँ से पानी भरा उस पानी से आटा गूँधा और देगसियाँ चढ़ाईं लेकिन फिर रजूर अक्रम सकुम फरमाया तो साहबा ने देखची उलट दी और उस पानी से गूंधा हुआ आटा ऊंटों को डाल दिया फिर रसूल ने साहबा नेहाबा रहा को लेकर तेजी से आगे कूद फरमाया हती कि उस कुएं के करीब पड़ाव डाल दिया जहाँ से नाक़तल्ला यानी अल्लाह की ऊँटनी पानी पीती थी निस आप ने साहबा को कौम समूद की बस्तियों और घरों में जाने से भी मना फरमाया तो दोस्तों ये तो था कौम आद और कौम समूत का मुख्तसर हाल जो अल्लाह तला की नाफरमानी के सब हलाक हुई इसके अलावा दीगर कबाइल बायदा का हाल अल्ला ही को मालूम है इनशाला इससे अगली वीडियो में मैं आपको अरब अरबा और अरब मशतारबा के बारे में बताऊंगा। इसके साथ ही दोस्तों मैं आज की वीडियो का अख्तित करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इसमें किसी किस्म की कोई कमी महसूस हुई या आप इस बारे में कोई बेहतरी की राय देना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर इससे आगा कीजिएगा मैं आपका मशकूर रहूँगा दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुँचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाक वरहत ला